आजकल काफ़ी लोग गुड़ की चाय लेते हैं। अब देखिए लोगों को ये लगता है कि अगर हमने चीनी की जगह पे चाय में गुड़ यूज़ किया तो ये ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है, ये हेल्दी ऑप्शन है। यहाँ तक कि काफ़ी सारी शॉप में इस तरह की चाय भी बेची जाती है। अब इसमें आयुर्वेद का दृष्टिकोण क्या है ये समझते हैं। अब देखिए आपकी चाय में अगर दूध है और इसमें आपने गुड़ डाला है तो दूध और गुड़ ये दोनों विरुद्ध आहार है, यानी ये इनकॉम्पैटिबल फूड है। आपने भी ऑब्जर्व किया होगा कि जब भी आप चाय बनाते हो और अगर आपने उसमें गुड़ डाल दिया तो दूध